हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं। आशा करती हूँ अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं सूजी का हलवा बनाने जा रही हूँ। इसको मैंने अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है कि कुछ है तो नहीं इसमें। वैसे तो कुछ भी नहीं है। मैंने एक कढ़ाई ले ली है, गैस ऑन कर दिया है। मैं इस सूजी को इसमें भून लेती हूँ। पहले मैं सिर्फ ऐसे ही भूनूँगी, बाद में घी डालूँगी इसमें। सूजी को मैंने अभी हाफ भूना है। अभी मैं घी डाल के इसको भूनूंगी। कढ़ाई से मैंने निकाल लिया। अगर ज़रा सी देर भी रहता तो ये जल जाती। ये मैंने घी डाल दिया। अब मैं घी में सूजी को भूनूंगी। ये किशमिश और नारियल है, इसको मैं सूजी के साथ डाल देती हूँ तो साथ में भुन जाएगा। ये सूजी के साथ डाल दिया है। सूजी भी अभी थोड़ी सी और भूननी है। ये चीनी है, 250 ग्राम सूजी है, उसके अनुसार मैंने चीनी निकाली है। स्वाद अनुसार चीनी निकाली है। अब मैं चीनी डाल देती हूँ। चीनी डाल दी है, मिक्स कर लेती हूँ। सूजी भुन गई है, ड्राई फ्रूट्स भी भुन गए हैं, चीनी भी ऐड कर दी है। अब मैं इसमें पहले 1 गिलास पानी ऐड करती हूँ। 1 गिलास पानी ऐड किया है, थोड़ा सा और डाल देती हूँ, आधा गिलास और डाल देती हूँ। पानी पकने लगा है, कम हो गया है। अब मैं इसको ऐसे ही पका लेती हूँ। हलवा तो बनके रेडी हो गया है, लेकिन अभी यहाँ पे कोई है नहीं तो मैं ही टेस्ट करके देख लेती हूँ। मैंने एक कटोरी में निकाला है। बिट्टू आ गई हैं। अब बिट्टू टेस्ट करके बताएंगी कैसा हलवा बना है। कैसा बना है बिट्टू? अच्छा बना है। बिट्टू ने तो कहा है अच्छा बना है। आप लोग बताइएगा ये हलवा कैसा बना है, और मेरी रेसिपी को लाइक कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओके गाइस, बाय।